जाड़ों में इस तरीके के फॉल्ट बहुत कॉमन है। कस्टमर लेके आते हैं ब्लोअर 2 मीटर कि इसमें जो है गर्म हवा नहीं दे रहा है, और लगाते हैं तुरंत स्प्रिंग लाल पड़ जाती है और कटाव कर जाता है। तो ये शिकायत क्यों होती है? देखिए, आपको शायद लाल दिख रही होगी स्प्रिंग हल्की हल्की। तो ये स्थिति है। अभी कस्टमर हमारे पास लेके आया, तो इसमें क्या दिक्कत है खोल डालते हैं, दिखाते हैं आपको। तो जैसे इसको खोल के एक बार हम चालू करके भी दिखाते हैं। ये देखिए, जैसे इसको हम सप्लाई दे रहे हैं, ये आज इतनी भी जान इसमें नहीं बची कि वो फैन को मूव करा सके। ये कंडीशन है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, ये कस्टमर को पता नहीं कि अंदर फैन चल रहा है कि नहीं चल रहा है, वो तो लगा के ऑन कर देगा और स्प्रिंग एकदम से हीट होती चली जाएगी। ये तो अच्छा है कि इसमें थर्मोस्टेट ऑटो कट लगा होता है, जिसकी वजह से कटाव कर जाता है, नहीं तो स्प्रिंग लाल होकर कट के ख़राब हो जाए। तो इसका कुछ नहीं करना होता है। इनमें सबसे पहले तो आप सफाई करें, क्योंकि ये जब चलते रहते हैं ब्लोअर, तो ये बहुत सारी धूल मिट्टी कचड़ा खींचते रहते हैं हवा के साथ में, और वही सब जाके मोटर की शाफ्ट में और उसमें फंस जाती है, जाम हो जाती है। इसमें तो कम था। अभी एक और अभी ब्लोअर हमने खोला था, उसमें तो बहुत ही ढेर सारा काला काला एकदम जैसे नहीं निकला था, कोयले के जैसा। तो इसको यहाँ पास एक लाक लगा होता है मोटर के ऊपर, इसको हटा लेंगे तो ये पंखी निकल आएगी खींच के आसानी से। ये देखिए, इसको भी साफ कर दें। धूल इसमें कम है, लेकिन बहुत ज़्यादा धूल भर जाती है, और जो मकड़ी का जाला धुलता होता वो भी खींच के चला आता है। बाल वगैरह भी चले जाते हैं, जिसकी वजह से जाम होता है। तो पीछे 2 पेंच लगे होते हैं, इनको आप खोलेंगे तो ये मोटर खुल जाएगी। पीछे देखिए, यहाँ भी ये जमा हुआ है, झाड़ के सफ़ा करें। और उसके बाद पीछे शाफ्ट में इधर मोटर की राड में ऑयल कर दें, यहाँ पे वो आगे भी यहाँ डाल दें, तो ये हो जाएगा फ्री। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि जिनके भी पास हो, ज़रूरी नहीं कि सब लोग मिस्त्री के पास ही लेके जाएं, कुछ लोग खुद से भी कर सकते हैं जो थोड़ा इस चीज़ की जानकारी रखते हैं, तो बना सकते हैं। उनको खोल के थोड़ा साफ़ सफाई रखनी चाहिए, तो ताकि जाड़ों में जब इस्तेमाल करें दिक्कत ना आए। अभी एक ऐसे हमारे पास एक फॉल्ट और आया था, उसमें ये दिक्कत थी कि जो आगे स्प्रिंग लगी है, इसमें लेयर बाई लेयर स्प्रिंग घूमी रहती है, और पूरे तरफ पीछे एकदम से पूरा चपक गया था। वो हवा दे ही नहीं है, जबकि उसमें फ़ैन चल रहा था, और फैन में भी डस्ट जमी थी, और स्प्रिंग की पीछे हिस्से में, क्योंकि पीछे फैन लगा, आगे हवा देता, देखो ये स्पीड में चलने भी लगा है। तो इतना ज़्यादा जमा था, वो धूल नहीं, धूल की वजह से जो है आगे हवा ही नहीं निकल रही थी। तो कोशिश यही करें, जब भी ऐसी स्थिति हो, या तो आप खुद से कर सकते हैं तो ज़्यादा अच्छा, नहीं ले जाके मैकेनिक पास दिखा लें, नहीं तो एक तो ये प्लास्टिक की बॉडी में होते हैं। अब देखिए चलने लगा है, अब इसकी आज आएगी, क्यों आज तो हम दिखा नहीं सकते हैं। तो साफ रखना चाहिए।